ये देखिए हमारे पास ये सीलिंग फैन है। इसमें 3 कलर के वायर है। हमें इसमें कॉमन ढूंढना है, तो हम मल्टीमीटर की सहायता से इसका कॉमन ढूंढेंगे। जिन दो वायर में सबसे ज्यादा रेजिस्टेंस होगा वो एक स्टार्टिंग कॉइल और रनिंग कॉइल का एंड होता है। तो सबसे पहले येलो और ब्लैक में हम टेस्ट करते हैं। तो येलो और ब्लैक में 230 ओम्स आ रहा है। उसके बाद हम ब्लैक और रेड में चेक करते हैं। ब्लैक और रेड में 498 ओम आ रहा है। और उसके बाद हम रेड और येलो में चेक करते हैं। इसमें 267 ओम आ रहा है। तो इसका मतलब ये होता है कि ये येलो वाला जो वायर है ये कॉमन है। ब्लैक वायर जो है वो स्टार्टिंग कॉइल है और रेड वायर जो है वो रनिंग कॉइल है। इस प्रकार हम मल्टीमीटर से सीलिंग फैन की वाइंडिंग को चेक कर सकते हैं।